सो फ्रेंड्स, अगर आपको भी इंस्टाग्राम की स्टोरी में म्यूज़िक वाला प्रॉब्लम आ रहा है, आप भी जो है ना अपनी इंस्टाग्राम की स्टोरी में जो है ना कोई वीडियो या रील्स अपलोड करते हैं बट उससे जो है ना म्यूज़िक जो होता है वो हाइड हो जाता है, या कोई बंदा आपको जो है ना अपनी स्टोरी में मेंशन करता है, वहाँ पर जब आप जाते हैं क्लिक करते हैं सो वहाँ पर जो है ना म्यूज़िक का ऑप्शन नहीं होता, म्यूज़िक हाइड हो जाता है। बट अगर आप उस रील को ऐसी देखें सो उसमें म्यूज़िक होता है, लेकिन जब आप उसको इंस्टाग्राम की स्टोरी में अपलोड करते हैं सो उससे जो है ना वो म्यूज़िक का जो साउंड है या जो म्यूज़िक है वो हाइड हो जाता है। सो इस प्रॉब्लम का सलूशन क्या है, इस प्रॉब्लम को आपने किस तरह से सॉल्व करना है, आज की इस वीडियो में मैं आपको यही सिखाने वाला हूँ। बट आपने करना है कि इस वीडियो को लास्ट तक देखना है, एंड वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं सो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। सो ज़्यादा टाइम वेस्ट किए बगैर अपने वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहला काम आपने करना है कि आपने जाने अपनी मोबाइल की प्ले स्टोर में जाने के बाद आपने सर्च करना है इंस्टाग्राम सर्च कर देने के बाद आपने यहाँ पर देख लेना है कि आपका इंस्टाग्राम अपडेट है कि नहीं। अगर अपडेट है तो ठीक है, अगर अपडेट नहीं है तो सबसे पहले यहाँ पर आपने करना है कि अपडेट पर क्लिक करना है और अपने इंस्टाग्राम को अपडेट कर लेना है। इंस्टाग्राम को अपडेट करने के बाद आपने यहाँ से ओपन पर क्लिक करना है। ओपन पर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों यहाँ से आपने अपनी प्रोफाइल से स्क्रीनशॉट लेना है। स्क्रीनशॉट लेने के बाद यहाँ से आपको जो है ना प्रोफाइल में आ जाना है। प्रोफाइल में आ जाने के बाद आपको ऊपर 3 लाइंस दिखेंगे, सो इस पर आपने क्लिक करना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद आपने यहाँ से सेटिंग्स पर क्लिक करना है, एंड यहाँ से आपको जो है ना हेल्प का ऑप्शन मिलेगा, सो इस हेल्प वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देने हैं। अभी यहाँ से हेल्प के ऑप्शन पर क्लिक कर देने के बाद आपने रिपोर्ट अ प्रॉब्लम की ऑप्शन में चले जाना है। इसके बाद आपने यहाँ से रिपोर्ट अ प्रॉब्लम पर क्लिक करना है। रिपोर्ट अ प्रॉब्लम पर क्लिक कर देने के बाद यहाँ से आपको जो प्रॉब्लम आ रहे वो आपने इंस्टाग्राम वालों को बता देने। सो हमारा जो है ना स्टोरी में जो म्यूज़िक है वो अवेलेबल नहीं होता, सो हमें वही जो है ना प्रॉब्लम इंस्टाग्राम वालों को बता देना है। सो यहाँ से गैलरी पर क्लिक करके सबसे पहले तो आपने उस स्क्रीनशॉट को ऐड करना है। स्क्रीनशॉट को ऐड करने के बाद यहाँ से आपने करना है कि यहाँ पर आपने लिख देने स्टोरी म्यूज़िक प्रॉब्लम। अभी यहाँ से आपने ये लिख लिया। इसके बाद आपको ऊपर सबमिट का ऑप्शन मिलेगा, सो इस सबमिट पर आपने क्लिक करना है। सबमिट पर क्लिक कर देने के बाद यहाँ से आपने नॉट नाउ पर क्लिक करना है। नॉट नाउ पर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों यहाँ से आपका जो अपील है वो इंस्टाग्राम वालों को सबमिट हो चुका है। इसके बाद आपने करना है कि 24 आवर्स वेट करना है। इन 24 आवर्स में जो है ना इंस्टाग्राम वाले इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर देंगे। 24 आवर्स से पहले पहले हो जाएगा। ये एक बग है, मेन प्रॉब्लम है जो कि अभी अभी जो है ना इंस्टाग्राम में आया है। सो आपने टेंशन नहीं लेना है, ये बहुत जल्द ख़त्म हो जाएगा। सो आई होप आपको आज की ये वीडियो अच्छी लगी होगी। इसके अलावा अगर आपको इंस्टाग्राम पर कोई और प्रॉब्लम आ रहा है सो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक भी आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ पर भी आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। सो मिलते हैं किसी नए वीडियो में। अपने भाई को दुआ में याद रखिए। अस्सलाम।